ओम गर्ण गर्ण पते नमा मित्रों मित्रों आप सभी का हमारे इस यूटिप चैनल में बहुत-बहुत स्वागत करते हैं मित्रों आजम बात करेंगे तुलारासी वाले जातकों के बारे में मित्रों आपको बतलाना चाहेंगे कि तुलारासी वाले जातकपर मातलक्षमी, मात दुर्गा, मात रानी, पगवान सरी कुबेर, पगवान सरी अरिभिस्णू, पगवान भोले नात तता, पगवान भिगनार तता, सरी गनेश जी की गिरपसे आपके जीवन में किस प्रकार से खुशियों का अगमन होने वाला है मित्रों आपका परिवारिक जीवन आपका पोजिटिव डी जीवन आपका नेगिटिव डी जीवन आपका बेवसाहिक जीवन आपका स्वास्त तता भागी साली रंग भागी साली अंग तता भाग परतिसत तता केरियर किस परकार से रहने वाले ही आपको कौन-कौन से छेतर में काफी जादा सपलता और काफी जादा लाब की प्राप्ती हो सकती है मित्रों आपको वे सारी जनकार या इस वीडियो में मिलेगी वीडियो को आप अन्द तक ऊविस्थ से देखे वीडियो आपको अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करके चेनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लिए ताकि रोजाना रासिफल आपको समय से मिल सके गरह इस्ति बेत्रन बने रहेगी और आप अपने घर के से समन्दित जिम्यदारियों को बहुती संदिगिता और साधगी और गमिर्ता से अंजाम दोगे ध्यान रखे कि कोई भी नजदिकी समन्दि की आपका इमोशनल इस्तमाल कर सकता है दिल की अपेक्छा दिमाग से काम लें अचानक कि कोई बड़ा खर्च आने से बजट गड़बला जाएगा परन्तु तनाव लेने की वज़ा धैरे बना कर ही रखना उचित रहेगा रुके हुए बेवसाइक कामों में गति आएगी कुछ नई नितिया और गतिविदियों की तरब भी आपका ध्यान किंद्रित होगा पैसे के लेन देन में साउधानी रखें से अरिश्टोग आदी से समंदित गतिविदियां में सबलता मिलेगी पति-पतनी एक दूसरे के भावनाओं का सम्मान अविस्य करेंगे प्रेम समंद में गलत प्रेमियां उत्पन हो सकती हैं साथिमित्रों फिलाल आपको पूरा ध्यान अपनी जीवन पर बनाए रखने की आविस्यक्ता होगी अनबातों की चिंता करने से बचें मात्तपुन्य जिमदारियों को ठीक से दिवाने की कोशिश करें जब तक आपको अपेक्षित बदलाओ महसूस नहीं होता तब तक आप नई बातों की सुरुवात करसने से परहेज करें केरियर में आपको अच्छानक बदलाओ देखने को मिल सकता है जिससे आप नराजगी महसूस हो सकती हैं लेकिन पैसे कमाने क का मार्ग आपको जल्द ही मिल सकता है साती मित्रों सुबरंग आपके लिए काफी बेतर रहने वाले हैं कुछ समय से चली रही किसी सानिक प्रिसानियों से रहात मिलेगी आज आप सुयम को उर्जावान और तंदूस्तरी महसूस करोगे आपके लिए सुबरंग नीला सुब विन्द वासनी